Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum students, how are you? I hope you are all fine. Subscribe our channel and press the bell icon and also comment our videos. So this is a lecture for class 6 subject English, and today we will do the reading about the toy box. That is very interesting story. There are a lot of surprise for us, for the readers of course, and the book page number 51 to 55. So let's start. There are some characters. First we have to discuss, there is a family, a boy Tom, girl Matilda, father and mother. So this is the picture of the family. They have bought a new house, mention what we can say, haveli khareedi hai inhone aur wo udhar aaye hain. So there are a lot of events that the boy faced. So we come to know that it is very interesting. So there are other characters as well, husband, wife and their child. We will discuss it later. First of all, we come to know about words to know, that these are very important for you. These are if you learned it, they will increase your vocabulary. There is a easy English. I just give you the meaning of it and you will learn by heart to your own self with English and easy English. Okay, first is adjacent, jura hua. These are all you will see in your reading, while reading. Coal banker, koile ki kothri. Dump proofed, नमी से महफूज. डम्प का मतलब होता है नमी, ठीक है. इम्प्रेसिव, मुतासिर कुन, शानदार. हम कहते हैं ना, इट इज़ वेरी इम्प्रेसिव. इनटॉलरेबल, ना काबिले बर्दाश्त, तो बर्दाश्त ना किया जा सके. मूडीनेस, चिड़चिड़ापन. हमारे सिबलिंग्स भी होते हैं ऐसे मूडीनेस वाले, ठीक है, मूडीनेस. प्रॉस्पेक्ट, इम्कान, तवक्का या ख्याल, ठीक है. स्केयर्डी कैट, डरपोक, जो हमेशा डरता रहता है उसको हम कहते हैं स्केयर्डी कैट. अली इज वेरी स्केयर्डी, ही इज़ अ स्केयर्डी कैट. शडर्ड, झुरझुरी लेना. जब हम अचानक से ऐसे हमारे शोल्डर्स खपखपा जाते हैं उसको बोलते हैं शडर्ड. ओके, विविड, रोशन, चमकदार, रंगीन. ओके, शानदार या जानदार. वेल मैनिक्योर्ड, अच्छी तरह तराशा हुआ. थ्री आयरन, गोल्फ की छड़ियों को कहते हैं, यानी जिससे गोल्फ में गेम होती है उसमें खेलते हैं ना, उनकी जो स्टिक्स होती हैं उनको बोलते हैं थ्री आयरन, ठीक है. फर्स्ट इज वी विल रिकॉल इट हेयर, एडजेसेंट, नेक्स्ट टू. कॉल बैंकर, स्टोर, सम काइंड ऑफ स्टोर. डैम्प प्रूफ, प्रोटेक्टेड अगेंस्ट डैम्प, यानी नमी से प्रूफ. इम्प्रेसिव, रिमार्केबल. इंटॉलरेबल, अनबियरेबल. मोडीनेस, गिवन टू फ्रीकेंट चेंज ऑफ मूड, यानी मूड मिनट में चेंज हो जाता है. प्रॉस्पेक्ट, एक्सपेक्टेशन. ओके, स्केयर्डी कैट, जिसको वो बोलते हैं डरपोक. शडर्ड, शिवर्ड, समवन हु इजीली फ्राइटेंड. शिवर्ड एट फ्रॉम फियर. विविड, producing life, image colorful, fresh. well manicured, neatly trimmed. three iron, a type of golf club. okay, let's start. here is the reading. so don't look, said father as he ears the car into a lower gear. वो जो उसके फादर होते हैं वो हल्की सी गाड़ी की स्पीड कर देते हैं, बिकॉज दे आर गोइंग टू अ न्यू हाउस, इन अ न्यू हाउस. So they give the surprise, the both parents give the surprise to their children to buy a new house, and now they are excited because they are going to their new house. Matilda and I mean Tom, in the back, the tire made a pleasing crunch and they passed over the grave. ग्रेवल्स के पास से गुजरते हैं तो वहाँ पे पत्थर, छोटे छोटे पत्थर होते हैं, उन्होंने बड़े अच्छे उनको किया होता है, तो वो आराम से गाड़ी लेके जाता है कि कहीं वो पत्थर इधर उधर ना हो जाए, यानी वहाँ पे अभी सड़क बन रही है. फादर ड्रोव स्टीडीली, ट्राइंग नॉट टू स्कैटर एंड स्ट्रॉन ओवर द वेल मैनिक्योर्ड, यानी अच्छे तरीके से बांधे हुए थे, अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज थे, तो वो नहीं चाहते थे कि उनके गाड़ी के टायर से वो ख़राब हो.
ऑन द रोड, लॉन ऑन आइदर साइड ऑफ द नैरो ड्राइव. तो वो आराम से ड्राइव कर रहे थे. आई वॉन्ट टू बाई टू शट योर आइज, ओनली ओपन द मैनुअल एंड फादर सेज टू देयर चिल्ड्रन डैट प्लीज कीप योर आइज शर्ट. आई वॉन्ट टू गिव यू अ सरप्राइज ऑफ द हाउस. So although we were excited at the prospect of seeing our new house, we did as we instructed. They did the same what the father instructed. Mother had told the week before the suitable accommodation. Accommodation कहते हैं रिहाइश को. And had been found that he would be moving in today. They are moving now in your new house which the father has bought. Recently father had said tight, little. स्टूडेंट इट इज़ वेरी लेंथी सो डोंट बी टायर्ड. वकूफ पे नंबर 52 इज बिकॉज इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग. यू विल सी वट वी गेट देयर, ही सेड इन आंसर ऑफ योर क्वेश्चन. द पैकर्स हैड बीन बिजी ड्यूरिंग द प्रीवियस वीक. उनके जो बैग से वो पैक हो चुके थे और वो घर में नए घर में आ चुके थे. दैट वीज़ अ मैंशन. इट मीन्स डैट डैट इज काइंड ऑफ अ हवेली. एक किस्म की हवेली थी. इट हैड बीन फन लिविंग विद बॉक्सेज एवरीवेयर. देन सडनली आर मैजिकल प्ले ग्राउंड हैड बीन विक्स्ड अवे. विक्स्ड अवे कहते हैं सरगोशी में, यानी कि उनको उनको ले जाया गया. जो उनके खिलौने थे, जो उनका मैजिकल ग्राउंड प्ले ग्राउंड बॉक्स जिसे कह रहे थे, वो उनकी सारी चीज़ें नए घर में आ चुकी थी. वी वर विद अ फ्यू सूटकेस. दे वर जस्ट लेफ्ट विद अ फ्यू सूटकेस. द लार्ज गेट्स वी हैड पासेस थ्रू अ लिटल अर्लियर वर इम्प्रेसिव एंड द गार्डन मैग्निफिसेंट. देयर आर लॉट ऑफ फ्लावर्स इन द गार्डन. स्प्रिंग ब्लॉसम वर एवरीवेयर. इट इज़ द टाइम ऑफ द स्प्रिंग एंड यू नो वेरी वेल फ्लावर्स एंड न्यू लीव्स आर अपीयर ऑन द ट्रीज एंड प्लांट्स एंड इट इज़ फुल ऑफ ग्रीनरी. सो इट लुक्स वेरी मैग्निफिशन, यानी कि जादुई किस्म का लग रहा था जो ग्राउंड है, ठीक है, गार्डन. बट ट्विटर्ड मीन्स चू चू करना, जो उनकी साउंड होती हैं. इन द ट्रीज एंड बीज बर्स्ट अबाउट द फ्लावर. बट नाउ एज वी लिसन टू द क्रंचिंग ग्रेवल विद आर आईज शट द सस्पेंस बिकम इनटॉलरेबल. इतनी सारी उन्होंने चीज़ें महसूस कर ली थी आंखें बंद करके कि अब उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि वो अपना सस्पेंस को ये ख़त्म करें. किस तरह से ख़त्म करें? यू कैन ओपन योर आईज, अनाउंस फादर एट लास्ट एंड द कार ग्राउंड टू द हाथ. वाओ ब्यूटिफुल, सेड मैटिल्डा. मैटिल्डा वॉज वेरी एक्साइटेड. As we looked at the house for the first time, wow, scary, said I. Tom said scary. Tom को वो खौफनाक लगा और Matilda को वो beautiful लगा. Okay. Next is the rambling mansion. बेतरतीब सी हवेली. Was stood before us seemed to tower into the sky. वो कहता है सामने हवेली ऐसे लग रहा था कि कोई टावर आसमान की तरफ ऊंचा सा जा रहा है. It was immense, was go old and to me it seems spooky. Spooky का मतलब होता है डरोनी सी कोई चीज़, ठीक है. वो कहता है ये तो बहुत ही पुराना और डरोना सा मुझे लग रहा है. देयर इज नथिंग स्केरी अबाउट इट. यू विल गेट हैड अ ग्रेट टाइम हियर, सेड फादर. फादर कहता है तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, तुम यहाँ बहुत इंजॉय करोगे. देयर इज प्लांटेड टू एक्सप्लोर. आई हैवंट सीन द होल ऑफ इट सेल्फ. इवन के उसके फादर ने भी अभी वो पूरी हवेली नहीं देखी होती. वो कहते हैं कि मैंने भी अभी इसको पूरा जायजा लेना. फादर मदर एंड मैटिल्डा went straight into the house and I a little less enthusiastic. यानी उसको थोड़ी कम खुशी थी, वो इतना पुरजोश नहीं था. सो वो आराम से उनके पीछे आता रहा. वो तीनों तो भाग के अंदर चले गए क्योंकि वो एक्साइटेड थे. आई कॉट अप विद द अदर इन द स्पेशियस लिविंग रूम. कहता है ये तो बहुत ही बड़ा लिविंग रूम है. योर बेडरूम वॉज अपस्टेयर्स, अनाउंस मदर एक्साइटेड. मदर ने बड़ी पुरजोश आवाज में ऐलान किया कि तुम्हारा जो बेडरूम्स है वो ऊपर है. एंड देयर इज अ लार्ज रूम एट द साइड ऑफ द हाउस ऑन द ग्राउंड फ्लोर विच यू कैन यूज एज अ प्ले रूम. और उन्होंने कहा कि एक बड़ा सा कमरा भी है साइड में, वो उसको तुम एज अ प्ले रूम भी यूज कर सकते हो. शी लेट द वे अलोंग अ डार्क कॉरिडोर एंड वी फॉलोड. वो फिर एक कॉरिडोर में एक रूम की तरफ जा रहे थे. द प्ले रूम वॉज इन डीड लार्ज बट सेम कोल्ड एंड डम. कहता है ये प्ले रूम तो बहुत ही बड़ा था लेकिन दिखने में बहुत ही ठंडा और नम ज़्यादा लग रहा था, यानी इसमें नमी लग रही थी. वी हैव वॉर्म्ड इट अप नो टाइम. कहते हैं हमारे पास वक्त नहीं था कि इसको गर्म कर लेते. टॉम
फादर एश्योर्ड मी, फादर ने मुझे यकीन दिलाया कि नोटिसिंग डैट आई हैड शडर्ड वेंट इन टू एक्सप्लेन, जब वो मुझे एक्सप्लेन कर रहे थे मैंने एक झुरझुरी ली यानी कि मुझे सर्दी लगना शुरू होगी, बिकॉज नो वन हैज़ लिव्ड हेयर फॉर सम टाइम द हीटेड हैज़ बीन टर्नड ऑफ, देयर इज प्लेंटी ऑफ डिस्कवर्ड सो यू विल हैव फन फाइंडिंग आउट वेयर ऑल द रूम्स आर। तो फिर उसने कहा कि ऐसे आप इंजॉय करना रूम्स को डिस्कवर करना कि कहाँ पर कौन सी चीज़ रखनी है वगैरह वगैरह, इससे उनको डिस्कशन करके उसको मोटिवेट कर रहे थे कि हमने इस घर में ही रहना है तो तुम अब इस चीज़ को छोड़ दो कि ये स्कूपी है यानी कि ड्रोन है। एंड और लेटर, एक घंटे बाद, व्हेन वी हैड बीन थ्रो द हाउस फ्रॉम टॉप ऑफ द बॉटम, जब आधे घंटे में हमने सारा घर छान लिया यानी देख लिया, आप स्टेयरकेसेस एंड डाउन अदर एंड इन ऑन आउट एंड अप टीम रूम सारी जगह देख ली, जब हमने पूरा घर छान लिया, वी रिटर्न टू द प्लेग्राउंड, हम प्लेग्राउंड में वापस आ गए, आर लार्ज ट्रॉयस बॉक्स हैड बीन प्लेस अगेंस्ट द फॉर वॉल ऑफ द रूम, हमारी जो बड़ा सा ट्रॉय बॉक्स था जिसपे खिलौने थे हमारे वो साइड पे एक दीवार के साथ लगा हुआ था। मैटिल्डा वेंट स्ट्रेट टू द अपलोड सम टॉयज एंड शी टू काउट शी नीडेड, जो उसको ज़रूरत थी जिन खिलौनों की वो उसने उसमें से निकाली और चली, एंड आंसरिंग अ कॉल फ्रॉम मदर अपस्टेयर ऑफ टू फाइंड आउट व्हाई शी वाज बीइंग समन्ड, आई स्टूड इन साइलेंस, मैं खामोश खड़ा रहा अलोंग द लार्ज रूम, इस अकेले कमरे में, इट वॉज डैट आई हेयर्ड फॉर द फर्स्ट टाइम अ फीबल क्राई, तो मुझे एक बड़ी ही दबी दबी सी आवाज़ सुनाई दी, फॉलोड बाय अ लॉन्ग मोन, एक बहुत ही ज़्यादा ऐसे जैसे कोई रो रहा है, मातम कर रहा है, इट सीम टू कम फ्रॉम द बॉक्स, ऐसा लगा कि ये टॉय बॉक्स से आ रही है, डैट इज़ जस्ट नॉट पॉसिबल, उसने कहा ऐसा तो मुमकिन नहीं है, परहैप्स कहता है शायद, अ कैट हैज़ एंटर्ड द रूम, आई थॉट टू माई सेल्फ और इट्स माई इमेजिनेशन, वो कहता है हो सकता है कि ये कोई बिल्ली घुस गई हो या फिर ये मेरी इमेजिनेशन भी तो गलत हो सकती है, आई पुल्ड अ कपल ऑफ टॉयज विद द बॉक्सेस व्हेन आई हियर्ड अ क्राई अगेन, जब उसने कुछ टॉय फेंके तो उसने देखा कि फिर दोबारा रोने की आवाज आई, आइसक्रीम ड्रॉप द टॉय ट्रक, तो मैंने वो टॉय ट्रक फेंका और चीखता चलाता आई हैड बीन होल्डिंग माई एंड फेल, आई फाउंड मैटिल्डा एंड मदर अपस्टेयर इन माई बेडरूम, तो वहाँ पर भाग गया अपने बेडरूम में जहाँ पर मैटिल्डा और मदर बैठे हुए थे, माइट सूटकेस एंड कपल ऑफ बॉक्सेस कंटेनिंग, तो वो उन चीज़ों को यानी कि जो बॉक्सेस थे वो अनबॉक्स कर रहे थे, मोर टॉयज एंड बुक्स वर लाइंग ऑन द फ्लोर बिसाइड द बेड, मदर वाज अनपैकिंग अ स्मॉलर केस ऑन द बेड, आई बिगेन टू हेल्प हर बट अवे सम ऑफ माई क्लॉथ इन द लार्ज कबर्ड डैट वॉज स्टैंडिंग अगेंस्ट वन वॉल, आई पुश्ड बाय अ विंडो टू टुक एट द ग्राउंड, इट वॉज ब्राइट एंड वार्म, डैट इज अ कंडीशन ऑफ द रूम एंड मैटिल्डा एंड द मदर बोथ आर अनबॉक्स द ऑल थिंग्स एंड प्लेस इट इन इन द ऑर्डर इन द कबर्ड एंड एनी थिंग एल्स, वो अपना सामान समेट रहे थे, वो सारा कुछ जो लेके आए थे उसको सेट कर रहे थे। यू आर वेरी क्वाइट टॉम सेड मदर इन समथिंग द मैटर, तो उसकी मम्मा ने अचानक देखा कि वो आराम से खामोश खड़ा है, तो उसने पूछा क्या माजरा है, आई डोंट लाइक इट आई मटर्ड, उसने आराम से मुँह में कहा, बुड़बुड़ाया, बुड़बुड़ाते हैं ना उस तरह से, उसको कहा कि मुझे ये पसंद नहीं आया, वाई एवर नॉट आस मदर कमिंग ओवर टू ज्वाइन मी बाय द विंडो, तो उसने कहा चलो इधर आओ, मुझे वो उसकी मामा उसके पास चली गई, खड़ी हो गई विंडो के पास, इट्स कोल्ड एंड स्पूकी, उसने कहा ये तो मुझे ड्रोना सा और ठंडा सा घर लग रहा है, एंड आई डोंट लाइक द नॉइजेस इट मेक्स, और मुझे वो आवाज़ें बिल्कुल पसंद नहीं आई जो मैंने सुनी, नॉइजेस, ऑक्स मदर अस्टॉनिश्ड, अस्टॉनिश का मतलब होता है सरप्राइज हो जाना, हैरान हो जाना, बट नॉइजेस कहती है आवाज़ें, कौन सी आवाज़ें, वो हैरान हो गई, आई हेयर सम नॉइज इज मॉर्निंग कमिंग फ्राम आर बॉक्स टू आया, आई रिप्लाई, उसने बताया जो वो सुन के आया था कि मैंने रोने की आवाज़ें सुनी है ड्राइवर, डोंट बी सिली, सिली का मतलब होता है बेवकूफ़, डोंट बी सिली सैड मदर, कम लेट्स गो डाउन एंड लिसन, कहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होता बेवकूफ, चलो आओ नीचे सुनते हैं, डोंट बी सच अ स्केरेडी कैट, इस तरह से डरपोक होने की ज़रूरत नहीं, मैटिल्डा विल कम टू एंड आई विल गेट डैड टू इफ़ यू इंस्टेड, अगर तुम ज़्यादा मुझे जोर दोगे तो मैं तुम्हारे डैड और मैटिल्डा को भी बुला लेंगे, वी वेंट अपस्टेयर एंड एंटर द प्लेग्राउंड, वी स्टूड एंड लिसन, वी हर नथिंग, वो सब जब इकट्ठे होकर रूम में गए टॉय रूम में तो वहाँ पे किसी किस्म की कोई आवाज़ ना आई, दिस शाउड यू हेयर मस्ट हैव कम फ्रॉम आउटसाइड सेट मदर, उसने कहा हो सकता है तुम्हें जो आवाज़ें आई हों वो बाहर से आई हों, घर के बाहर से, आ गर्गलिंग पाइप परहैप्स, कैसे गिड़गिड़ाने की या किसी पाइप की आवाज़ आई हो, नो आई सेट विद सम फोर्स, कहता है नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ, आई बैग्ड आउट ऑफ द रूम, इट वॉज अ क्राई अ मोन, आई एम श्योर, कहता है मुझे बिल्कुल यकीन है कि ये एक रोने की ही आवाज़ थी, मुझे यकीन है।